अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू लाइफ स्किल्स विद नूर। तो आज हम बना रहे हैं लच्छा पकोड़े, जो कि बहुत मज़ेदार और क्रिस्पी बनते हैं। तो लच्छा पकोड़ा बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, उसके सबसे पहले आलू, जो इस तरह मैंने बारीक बारीक स्लाइस कर लिए हैं और पानी में मैंने इसको भिगो दिया ताकि ये ब्लैक ना हो। हमें चाहिए पालक, इस तरह मैंने बारीक जो है इसको भी चॉप कर लिया है। हरा धनिया चॉप कर लिया है, हरी मिर्चें चॉप कर ली हैं, खुश्क धनिया साबुत, लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी, ये ऑप्शनल हैं अगर आप यूज़ करना चाहें तो, और खुश्क धनिया पाउडर। तो सब चीज़ें मिक्स कर लेते हैं। सबसे पहले आलू का पानी जो मैंने ड्रेन कर दिया है, अब इसमें पालक डालेंगे, ग्रीन चिलीज और हरा धनिया, सारे स्पाइसेस ऐड करेंगे। धनिया को थोड़ा सा हाथ से मसल के फिर ऐड करेंगे, और थोड़ा सा बेसन। तो ये देखें, बेसन हमने ज़्यादा नहीं डालना। दूसरी तरफ मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया। बस इतना ही हो कि थोड़ी सी इसकी बाइंडिंग हो जाए। चलिए अब हम इनको फ्राई करते हैं। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है, तो चलिए पकोड़े बनाना शुरू करते हैं।
तो रेडी हैं हमारे लच्छा पकोड़े, बहुत मज़े के और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।